अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं इजी अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंग्लिश। पहले दो लेक्चर्स में हमने पढ़ा है कैपिटल लेटर्स एंड स्मॉल लेटर्स। आज हम साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट्स पढ़ेंगे। आज का लेक्चर उन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है जिनको साउंड समझने में, उनकी पहचान करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है, लेकिन उर्दू बिल्कुल अच्छे से उनको आती है या नहीं आती, फिर भी इस लेक्चर से बच्चे काफ़ी ज़्यादा सीख सकते हैं। तो आइए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं ए को। ए किसकी आवाज़ निकालता है? ए निकालता है अलिफ ज़बर आ यानी कि आ की, अलिफ मद्दा की। बी साउंड निकालता है बे की। सी साउंड निकालता है सीन की और कभी कभी वो काफ की साउंड भी निकालता है। डी निकालता है आवाज़ दाल या डाल की। ई साउंड निकालता है अलिफ या अलिफ ज़ेर ई की। एफ साउंड निकालता है फे की। जी साउंड निकालता है गाइन की। एच साउंड निकालता है हे की। अब इन तीनों में से जो भी हे हो उसकी साउंड निकालता है एच। आई निकालता है आवाज़ अलिफ या अलिफ मद आ की। जे निकालता है साउंड जीम की। के साउंड निकालता है काफ की। एल साउंड निकालता है एल की। एम साउंड निकालता है मीम की। एन निकालता है साउंड नून या नून साकिन की। ओ निकालता है अलिफ पेश ऊ की। इसके बाद आ जाता है पी। पी साउंड निकालता है पे की। क्यू साउंड निकालता है काफ की, जो दो नुक्तों वाला कलम वाला काफ होता है उसकी साउंड निकालता है। आर साउंड निकालता है रे या अड़े की। एस निकालता है साउंड से, सीन और स्वाद की। टी साउंड निकालता है ते, टे और तोए की। यू साउंड निकालता है छोटी ए और बड़ी ए में से, दोनों में से किसी एक की। वी और डब्ल्यू ये दोनों वर्ड हैं, दोनों साउंड निकालते हैं वाव की। एक्स निकालता है ये की या जे की, जो भी आपके स्कूल में पढ़ाते हैं। एक्चुअल में ये होता है क्योंकि वर्ड है एक्चुअल यालाबारी। और वाई साउंड निकालता है बड़ी ए की और छोटी ए की, दोनों में से किसी एक की भी। और जे यानी कि जी निकालता है जे, ये और ज़्वाद की साउंड। ठीक है, उम्मीद है आपको ये समझ आ गया होगा साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट्स की। ये सिंगल वर्ड्स हैं जो कि साउंड निकालते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम दो लेटर्स ऐसे हैं जिनको मिलाएं तो एक आवाज़ निकलती है। ठीक है, दो ऐसे लेटर्स हम मिला देते हैं अगर, तो उनके अंदर से आवाज़ निकलती है एक। वो कौन से लेटर हैं? वो हैं 4 लेटर्स। टी एच आवाज़ निकालता है या तो दाल की या थे की। फिल वक्त यहाँ पे मैंने लिखा है इसकी एग्जाम्पल में थिंक। ठीक है, तो ये ते और हे यानी कि थे की आवाज़ निकाल रहा है थिंक। टी एच किसकी आवाज़ निकाल रहा है? थिंक की। उसके बाद आ जाता है सी और एच। सी एच हमेशा निकालता है आवाज़ चे की। चे से बच्चों को जो है वो आप इस तरह से समझा सकते हैं कि सी एच यानी कि चे चिकन। और एस और एच इनकी साउंड निकलती है हमेशा शीन की, मतलब कि शॉप, शूज़ या शिप, कुछ भी आप बच्चों को समझा सकते हैं। उसके अलावा पी एच साउंड निकालता है पे है फे या फे की, यानी कि फ़ोन। आई होप आज का लेक्चर बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा जिनको साउंड समझने में, उसकी पहचान करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। और अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।